एक नुस्खा बना लें और इस्तेमाल करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है। उन्नाब, अलसी, लिसोड़ा, ये तीनों चीज़ें 100-100 ग्राम लें। और आपके किचन में होती हैं पीपलें, जो एक 1.25 इंच की लंबी लंबी होती हैं पीपलें, आपको पता होगा या पूछ लीजिए किसी महिला से, गरम मसालों में पाई जाती हैं। इसको आप 30 ग्राम मिलाई, बाकी चीज़ें 100-100 ग्राम पाउडर बनाएं और 1 चम्मच सुबह खाली पेट यानी निहार मुँह लिया करें गर्म पानी से। और 2 खुराक तक ले सकते हैं एक दिन में, रात को सोते समय भी ले सकते हैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो। यह आपकी रोग मुक्ति के लिए अच्छा नुस्खा है। 5 बार गर्म पानी पिया करें। और खाने में जो आप खाना बनाती हैं उसमें लहसुन, अदरक और जीरा ज़्यादा इस्तेमाल किया करें। जैसे आप लोग इतना सा करते हैं ना, तो इतनी अदरक और इतना लहसुन और ज़ीरा भी थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल किया करें, तो आप लोगों को ये मर्ज़ ठीक होना मुमकिन है।